टाइट कर देते हैं दोबारा। लोअर साइड से, इसको लोअर साइड से दबा के ऊपर तक टाइट करेंगे। अच्छा, निकालने के लिए अगर इसको निकालना है तो हम इसको नीचे की तरफ पुल करेंगे, इसको ऊपर की तरफ पुल करेंगे। पुल करने के बाद हैंडल को इसे बाहर निकालेंगे। और यहाँ पे एक स्क्रू से लगा है ये, और नीचे यहाँ पर एक स्क्रू दिया गया है, इसको लॉक करने के हैंडल को इस तरह से वो स्क्रू यहाँ पर टाइट किया जाता है, जैसे कि एक स्क्रू से पूरा हैंडल ग्रिप में टाइट हो जाता है। एक बार टाइट करें सर। इसको लगाएंगे और फिर उसको पहले हम उसमें रखेंगे और रखने के बाद हम उसको ऊपर की तरफ पुश करेंगे। जैसे हम उसको ऊपर की तरफ पुश करेंगे, उसके बाद हम पुश करने के बाद हम ये स्क्रू लेंगे, और स्क्रू को टाइट कर देंगे। जिस तरह से हम जैसे हम स्क्रू को टाइट करेंगे तो उतनी ही इसकी ग्रिप टाइट हो जाएगी। सही। You have to support like this and then tight. So support होना चाहिए पूरा। से निकालना है। ये जो एलईडी हैं इनको हमने निकालना है। लॉक्स हैं ये, लॉक रिमूव करें पहले। यहाँ पे 12 वोल्ट सप्लाई आ रही है। यहाँ 12 वोल्ट सप्लाई चेक कर सकते हैं। जब ये लगा होगा तो हमारे को यहाँ पे 12 वोल्ट सप्लाई मिलेगी। ग्राउंड एंड प्लस 12 डीसी वोल्टेज 12 वोल्ट फॉर दिस एंटायर एलईडी ऑपरेशन। रुक इस 12 वोल्ट से ही एलईडी के ऑपरेशन होने वाले हैं। वापस फिट